Hello everyone, my name is Deepak and I'm making this video to spread the awareness of frauds and how you can avoid scamming. You know, there are a lot of scammers who call you and tell you they are calling from your bank and they ask you about your bank information and, you know, use those information to steal money and swipe your bank account and left you with nothing. So basically, this is one incident happened with me yesterday. And you know, a guy has called this telling that he was calling from Kotak Mahindra Bank and you know, I have account in that bank. He was claiming that he is from credit card department and eventually I also own a credit card and you know, I am facing some issue with the credit card. So that might be coincidence that he was talking about the credit card and at the same time I am facing issues with the credit card. I already emailed about that issue with my credit card to the bank. So I thought they just called me to know about the issue. So I will tell you about this in details further. Let me show you. I have recorded the calls and I will play the call recording to you so you could understand and how I avoid such scam. I instantly recognize that this is a completely scam and I don't proceed the process further. You know, in the old days, the scammer usually call you and tell you that you own a lottery or something like that, using online sites to buy something. You know, they call you and tell you that you have owned a lottery, you have a huge amount and they want to deposit that amount in your bank account. So they need the bank account information or credit card, debit card information. So you happily give them. In the old days, people usually, those people who don't have idea about the online piracy, so they don't just give the details to them, you know, they don't have idea about the scamming or used to happen around. So they just give the details to the fraudulence and they just, what they do, they use those bank details and, you know, swipe their account. So I will show you that how I detected that the link they provided me to register the complaint for a refund. So that is completely fake and how I instantly recognize that it is completely fake website and it is completely fraud. Let me take you to my laptop and I'll show you there. So let me open the messages. So first of all, let me play the audio here, recording of the call. Let's hear what is this guy talking. क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट से राहुल कुमार बात कर रहा हूँ. हाँ बोलिए. हेलो. हाँ बोलिए सर. आपको कोटक महिंद्रा बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? हाँ, एक प्रॉब्लम है कि मैं इश्यूज विद द क्रेडिट कार्ड दैट आई एम यूजिंग विद द कोटक महिंद्रा बैंक. सो तो यू नो दैट इज माइट बी कोइंसिडेंस दैट at the same time I'm having issue. So I told him that मैंने उसको बोला कि मैंने क्या हुआ, मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हुआ, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने एक परचेस किया था, शायद बिल फिल होगा दिया था, तो उसका मैंने मैनुअली पेमेंट कर दिया था, उसके बाद भी मेरा ड्यू डेट के टाइम ऑटो डेबिट हो गया अकाउंट से. सो डबल डेबिट हो गया है. एक बार मैंने मैनुअली पेमेंट कर दिया, उसके बाद फिर से ऑटो डेबिट हो गया. सो इट इज़ जस्ट कन्फ्यूजिंग and you know that is coincidence. So I'm told him that about that issue with the credit card. So what he was telling me, let's hear it out. मेरा मैंने पिछले मंथ वो तो मुझे अभी याद नहीं आ रहा, शायद कोई 10,000 वो मुझे पूछा कि आपका क्रेडिट लिमिट कितना है, आपका क्रेडिट कार्ड का लिमिट कितना है. जो असली में बैंक का आदमी होगा वो उसे पहले से पता होगा मेरे क्रेडिट कार्ड का इंफॉर्मेशन क्या है, उसका लिमिट क्या है. वो मुझसे पूछेगा नहीं, वो वहाँ पे सिस्टम पे देख रहा होगा कि मेरा क्रेडिट लिमिट इतना है और उसे मेरा क्रेडिट कार्ड का नंबर का पीछे के चार जो डिजिट होगा उसे पता रहेगा और मुझे नाम, मेरा नाम भी पता रहेगा, मेरा मोबाइल नंबर, मेरा एड्रेस सब पता रहेगा, लेकिन इस बंदे को मैं कुछ पता नहीं है. चलिए इसको और सुनते हैं. ठीक है सर.
सर उस टाइम पर आपने क्या परचेज करा था सर, मैं जान सकता हूँ? मैंने 1200 का, वो तो मुझे अभी याद नहीं आ रहा, शायद कोई बिल फिल दिया था होगा। उसके बाद मैंने मैनुअली पे कर दिया था ड्यू डेट से पहले, फिर ड्यू डेट के टाइम ऑटो डेबिट हो गया मेरे अकाउंट से। अच्छा सर, ड्यू डेट के टाइम पर आपको ऑटो डेबिट हो गया आपके अकाउंट से? हाँ, लेकिन उससे पहले मैंने पेमेंट कर दिया था और वो दिखा भी रहा था पेमेंट हो गया। हेलो, हाँ बोलिए। तो सर इसको आपको रिफंड के लिए सर 2 मिनट का प्रोसीजर होगा, आप अभी कंप्लीट कर सकते हैं। क्या करना है बोलिए सर? आपके मोबाइल में कोई भी सर्चिंग इंजन खोल लीजिए आप। हेलो, आपका कोटक का ऐप? कोटक का ऐप? हाँ जी सर। क्या खोलूँ आप बोल रहे थे? सर जस्ट अ मिनट, में सीनियर डिपार्टमेंट से आपको टेक्स्ट मैसेज में वेबसाइट प्रोवाइड करा देता हूँ, आप उस वेबसाइट पर क्लिक करके अपना ऑप्शन अप कर सकते हो रिफंड के लिए। अच्छा ठीक है, आप भेजिए। तो वो बंदे ने क्या बोला कि मैं आपको एक लिंक भेजता हूँ, वो उस लिंक से आप जाइए, उसके बाद उस लिंक के माध्यम से आप अपना रिफंड को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, प्रोसीड कर सकते हैं। तो उन्होंने क्या भेजा, ये वाला मैसेज उन्होंने मुझे भेजा, और आप देख लीजिए किस नंबर से वो मुझे मैसेज भेजा है। वो एक नॉर्मल जैसे आम आदमी मोबाइल नंबर यूज़ करते हैं वही नंबर से मैसेज किया। मैं आपको एक ये पॉइंट बताना चाहता हूँ कि कभी भी कोई भी बैंक का आदमी ऐसे नंबर से आपको मैसेज नहीं करेगा। बैंक का अगर मैसेज आएगा तो ऑफिशियल नंबर से आएगा। वो कैसे दिखता होगा मैं आपको बताता हूँ। अगर बैंक का मैसेज आएगा तो ऐसा आपको दिखेगा मैसेज, वो लिखा रहेगा बैंक का नाम, यू नो बैंक का नाम लिखा रहेगा और सब बैंक का लोगो भी दिखा हुआ होगा। भाई साहब ने ये मैसेज भेजा है मुझे, तो इसमें मैसेज में क्या लिखा है, एक लिंक भेजा है, ये लिंक को खोलना पड़ेगा। चलिए खोल के देखते हैं क्या है। इसमें क्या लिखा है, कोटक का डॉट नेट लिफाई डॉट एट। तो मैंने यहाँ पे लिंक डाल रखा है, मैं इसे क्लिक करता हूँ। चलो छोड़ो, अब तो ये नहीं खुल रहा है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ वो कैसे लग रहा था वो, कि अगर जब मैं खोला था उसे, तो अभी भी सुबह सुबह सवेरे भी ये खोल रहा था, लेकिन अब ये नहीं खुल रहा है। चलो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं कोटक के यू नो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाता हूँ, वहाँ पे जाके यू नो जब मैं लॉगिन पेज पे जाऊँगा तो ऐसा इंटरफेस खुलता है ना, वो जो बंदा जो मुझे लिंक भेजा था ना, जब मैं इस लिंक पे क्लिक कर रहा था तो कुछ ऐसा वेबसाइट खुल रहा था, ठीक है। पर यहाँ पे ऐसा डिटेल्स नहीं था, यहाँ पे ये लॉगिन का डिटेल्स जो है यहाँ पे ऐसा डिटेल्स नहीं था। यहाँ पे मुझे मेरा नाम मांग रहा था और मेरा डेट ऑफ बर्थ मांग रहा था और मोबाइल नंबर शायद मांग रहा था और ईमेल आईडी मांग रहा था। तो मैंने वहाँ पे वो एंटर किया और यू नो आप यहाँ पे देख सकते हैं, या यहाँ पे जो ये जो इमेज है, ये जो इमेज है ये मूव कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर मूव कर रहा है, लेकिन उस बंदे के वेबसाइट में ना ये मूव नहीं कर रहा था, ये स्टिल था और वो इमेज भी पिक्सलेटेड था, आई मीन वेरी लो क्वालिटी। एंड वेन एवर आई क्लिक एट द लोगो ऑफ द कोटक, यू नो दिस पेज लुक्स वेरी सिमिलर टू दिस वन, एंड वेन आई क्लिक एट द लोगो ऑफ दिस वेबसाइट, यू नो इन दिस केस दिस एज बिकॉज दिस इज एन ओरिजिनल वेबसाइट, सो इट डिरेक्ट मी टू द होम पेज ऑफ द वेबसाइट ऑफ दिस बैंक वेबसाइट, बट इन दैट केस वॉट डिरेक्टिंग दैट वेबसाइट डिरेक्टिंग मी टू अ डिफरेंट वेबसाइट। लेट मी शो यू विच वेबसाइट दैट वॉज, दैट्स वेबसाइट ने अभी तो नहीं मिल रहा है, शायद वो इस लिंक को ब्लॉक कर दिया है इसलिए इस लिंक से अब नहीं खुल रहा है। अब ये स्कैमर जो है तो उसे जल्दी जल्दी काम करना पड़ेगा, नहीं तो वो एक्सपोज हो जाएगा ना। तो उसने क्या किया, वो लिंक को शायद डिसेबल कर दिया, अभी वो नहीं खुल रहा। तो मैं आपको रिकॉर्डिंग और सुनाता हूँ उसे बात बात क्या हुआ था।
कहाँ पे भेजे है? मेरे फोन में? जी सर, टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आई होगी आपके पास। अच्छा ठीक है, कार्ड कंट्रोल मिल गई है? हाँ, मैं उसे ओपन करके सर अप्लाई कर लीजिए, ओपन कर लीजिए। हाँ, मैंने ओपन कर लिया है सर। वहाँ आपको कार्ड कंट्रोल का ऑप्शन दिख रहा है? हाँ, कार्ड कंट्रोल सर जी, उसको ओपन कर लीजिए। हाँ, कर लिया सर। वहाँ आपके वेरिफिकेशन के लिए आपका नाम, नंबर और डेट ऑफ बर्थ और ईमेल आईडी मांग रहा हूँ। हाँ, मैं वो फिलअप कर दे रहा हूँ। हाँ जी सर, उसे कर दीजिए। उसके बाद 24 आवर्स में आपके सर ये कार्ड डिटेल है, उसके लिए है जिस आरटीजी सर्विस अकाउंट से आपके कार्ड से डेबिट हुए हैं, जो आपके ऑटो डेबिट हुए थे, जो भी चार्जेस, ये उस कार्ड में रिटर्न करने के लिए होता है सर। हेलो, अच्छा ठीक है, मैं देख रहा हूँ। जी सर, जो क्रेडिट कार्ड के थ्रू से जो आपके कार्ड, जो आपके अकाउंट से जो ऑटो डेबिट हुए थे सर, ये उसके प्रोसीजर के लिए है सर। ऐसे तो मैं कार्ड नहीं दे सकता, कार्ड नंबर नहीं दे सकता जी। कार्ड नंबर मैं नहीं दे सकता यहाँ पे सर। आप मुझे थोड़ी ना बता रहे हो सर, आप तो वेबसाइट पे थ्रू कर रहे हो। ठीक है, मैं देख लूंगा, मैं खुद देख लूंगा। ठीक है, ओके, मैं फॉर्म फिलअप करके भेज दूंगा जी। मैं फॉर्म फिलअप करके भेज दूंगा। ठीक है, ओके सर। आप जब फॉर्म फिलअप कर लेते सर बता दीजिएगा, यहाँ से मैं आपको रेफरेंस लगा दूंगा। 24 आवर्स में आपके जो भी ऑटो डेबिट हुए थे चार्जेस, वो आपके अकाउंट में वापस आ जाएंगे। ओके ओके, ठीक है, ठीक है जी सर। सो दैट्स द होल थिंग। सो एज यू कैन सी, एज यू हर्ड दैट, वो आदमी क्या बोल रहा था, वो भाई बोला कि आप उस अपने अपने डिटेल्स वहाँ पे फिल कर दीजिए। तो मैं अगर अपना क्रेडिट कार्ड का नंबर वहाँ पे सबमिट कर देता ना, वो क्रेडिट कार्ड का मेरा सारा क्रेडिट लिमिट उड़ा ले जाता। मेरा क्रेडिट कार्ड का लिमिट ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 10,000 ही है, लेकिन 10,000 मेरे लिए 10,000 बहुत बड़ी बात है। मुझे 10,000 कमाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तो 10,000 जाएगा तो मेरे पॉकेट को बहुत बड़ा झटका लगेगा। तो मैंने क्या हुआ, जब मैंने वहाँ पे लॉगिन कर रहा था यहाँ पर, तो ये वेबसाइट नहीं था, वो फेक वेबसाइट था। तो उसमें ऐसा एनिमेशन नहीं चल रहा था, यहाँ पे जो देख रहे हो आप एनिमेशन चल रहा है, वो एनिमेशन एकदम नहीं चल रहा था। वो यू नो पिक्चर्स जो थी, लेट मी शो यू, वो जो पिक्चर्स थे, कटक वेबसाइट, वो जो वेबसाइट थी उसमें ऐसी तरह की फ़ोटो थी। और वो फ़ोटो कैसे, पता है वो फ़ोटो कैसी थी? वो फ़ोटो बहुत पिक्सेलेटेड थी, बहुत ही लो क्वालिटी की थी। ऐसी तरह पे एक फ़ोटो वहाँ पे यहाँ पर चिपका हुआ था। और वो फ़ोटो तो पैसे ही, मैंने लो क्वालिटी पिक्चर देख के पता लग गया कि ये तो बड़े कम बिल्कुल फेक है। और ये जो लोगो था ना, ये लोगो का साइज़ भी बहुत बड़ा था, और उसके वजह से वो भी पिक्सेलेटेड लग रहा था, वो भी एकदम लो क्वालिटी का लोगो है। तो एज आई यू नो डू सम डिज़ाइंस एंड आई नो फ्यू थिंग्स अबाउट दिस, हाउ टू रिकॉग्नाइज ए फेक और जेन्युइन वेबसाइट्स। सो पहले तो वो यहाँ पे आप अगर आप देखेंगे तो ये यूआरएल पे क्या लिखा है, netbanking.kotak.com। सो दिस इज़ अ जेन्युइन वेबसाइट, बट you know if you look at this website, it is said that kotakcard.netleafy, whatever this is, netleafy.app. what is the netleafy? Is another website hosting platform which provide you free website, let you to make your own free website, and you can buy the website from them. So what they did, वो लोग क्या किया, एक वेबसाइट, फ्री वेबसाइट बना दिया जो कोटक की तरह दिखता है, कोटक की लोगों को लगा के दिखा दिया। पर क्या हुआ,
जब आप किसी भी जेन्युइन वेबसाइट के आप लोगों पे क्लिक करोगे ना, वो वेबसाइट का होम पेज पे आपको ले जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब मैंने ये इस पेज को ओपन किया था तो वहाँ पे ऐसा दिखा रहा था ठीक ही, लेकिन जब मैंने उस पेज के लोगों पे क्लिक किया, कोडक के लोगों पे क्लिक किया, तो क्या हुआ, वो उस नेटिलिफी वेबसाइट में रीडायरेक्ट कर रहा था, मुझे वहाँ पर भेज दे रहा था। तो मैंने तुरंत ही देख के पता चल गया ये तो भाई कम्प्लीटली फ्रॉड। सो मैंने अपने सुना होगा मैंने क्या बोला, ये मुझे क्रेडिट मैंने बोला मुझे क्रेडिट कार्ड डिटेल्स मांग रहा है। तब मैंने वो खोल के देख लिया, ऑलरेडी देख लिया था कि फेक है, तो मैं रिलैक्स भी बात कर रहा था कि हाँ मैं आपको ये सबमिट कर दूंगा, सबमिट करके यू नो मैं भेज दूंगा आपका डिटेल्स। और वो कह रहा था हाँ भेज दे, आपका 24 आवर्स के अंदर आपका जो भी अमाउंट डिडक्ट हुआ था वो आपका सबमिट फिर से रिफंड हो जाएगा। तो ना ठीक है भाई, ठीक है मैं कर दूंगा, ठीक है। तो मैं हाँ मैं क्या करूँगा, मैं उस बंदे को भी मैं अपना इस वीडियो का लिंक उसे मैसेज करूँगा। तो ये है उसका नंबर, आप देख लीजिए ये है इसका नंबर। सो इस नंबर पे मैं भी उसे इसी मैसेज पे रिप्लाई करूँगा कि ये लीजिए लिंक आपका, मैंने क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स मैंने अपना डाल दिया है, आप इस लिंक को जाके आप उसे देख लीजिए, ठीक है आप उस क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स आप देख लीजिए, और वो जाके ये वीडियो देखेगा तब आएगा मज़ा। तो यही कहना था इस वीडियो पे दैट हाउ यू कुड अवॉइड सच स्कैमिंग, व्हेनेवर समबडी सेड क्लेम दैट दे आर फ्रॉम बैंक दे विल नेवर आस्क यू अबाउट योर बैंक डिटेल्स, दे विल टेल यू अबाउट योर डिटेल्स, दे डोंट आस्क यू व्हेयर डू यू लिव, व्हाट इज योर एड्रेस, व्हाट इज दे ओनली आस्क यू, इफ यू दे आस्क यू अबाउट योर मोबाइल नंबर यू विल टेल यू टू टेल योर लास्ट 3 डिजिट ऑफ द मोबाइल नंबर, यू नो वो अपना सिस्टम के साथ आपका डिटेल्स मैच कराता है, उसके सिस्टम पे ऑलरेडी डिटेल्स है तो वो उससे मैच करता है। तो वो कभी आपको क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स नहीं मांगेगा, आपका CVV भी नहीं मांगेगा, आपका ड्यू डेट क्या है वो सब कुछ नहीं मांगेगा, वो सब कुछ अपने आप बता देगा और आपका जो कंप्लेन है वो रजिस्टर कर लेगा। वैसे मेरे ये दोनों बट क्या होता है, ये ऐसे होता रहता है, मेरे साथ ये पहले भी हुआ है, फ़ोन करके बोलता है आप। एक बार तो ऐसा हुआ कि मुझे ईबे से कॉल आया था, लेट मी जस्ट स्टॉप दिस स्क्रीन। तो ये पहली बार नहीं हो रहा है मेरे साथ, कुछ सालों बाद पहले भी मेरे साथ ऐसा हुआ है। तो मुझे कॉल में मैं फ्रीक्वेंटली शॉपिंग करता हूँ ऑनलाइन में, हर सभी लोग करते हैं। तो मुझे एक बार कॉल आया कि आप एक लॉटरी जीत गए हैं, आपने इतने परचेस किया है, तो आपको एक आप एक क्या जीत लिया, मैंने एक कार जीत लिया, मैंने मुझे एक कार मिल गया है, लेकिन वो कार को लेने के लिए मुझे अपना बैंक डिटेल्स देना पड़ेगा, अपना आधार कार्ड देना पड़ेगा और 20,000 डालना पड़ेगा। तो मुझे प्राइस पे मेरे कार मिला है और मुझे 20,000 देना पड़ेगा। अब कुछ लोग सोचेंगे कि अरे भाई ये तो जेन्युइन है, 20,000 दे के मैं एक लाख रुपए का कार खरीद ले लूँगा। तो मैंने क्या बोला उस बंदे को, बोला हाँ मैंने जीत लिया, अरे भाई ये तो बहुत खुशी की बात है, आप एक काम करिए वो कार को मेरे घर में ड्रॉप कर दीजिए, आप लेके चले आइए मेरे कार को, मैं आपको सारा डिटेल सारा पेपर वर्क आपको अपने घर के सामने कर दूँगा, और आपका जो भी अमाउंट है 20,000 आप बोल रहे हैं तो 20,000 मैं आपको इन कैश दूँगा, आप लेके चले जाइए, मैं आपको फ़ोन में ऐसे अपना डिटेल्स नहीं दे सकता। तो दैट्स हाउ यू फेस दिस स्कैमर्स, ओके, डोंट जस्ट से वट एवर दे आस्क यू, डोंट जस्ट प्रोवाइड विद द इंफॉर्मेशन दे आर आस्किंग यू, जस्ट ट्राई टू अवॉइड द क्वेश्चन एंड टेल देम दैट आई विल डू इट लेटर, यू नो। सो देयर इज टू वे टू अवॉइड दिस सच फ्रॉड सच स्कैमर्स। So first thing you have to, I really want to say that this is, to be a scammer, you have to be smart. You have to trick people. So, but if you want to avoid the scams, so, you have to be smarter. This is the first one way how you avoid this scamming. And the second way, you have to be dumb. Yes,
यू हर्ड इट राइट, यू हैव टू बी डम, लाइक डम मीन्स डम. वॉट डम पीपल डू, दे डोंट शेयर एनीथिंग, दे डोंट नो एनीथिंग, दे डोंट शेयर एनीथिंग, दे डोंट बिलीव एनी वन. दिस इज लाइक ओल्डर पीपल आर लाइक दैट. They just collected their entire earnings in their saving account. So they are very protective with their capitals. So they don't usually tell, even if the real employee of the bank call them, if the real employee of the bank call them, even they just thought that, they just think that they are also fake. So they shout at them that, I will come at bank and discuss the matter. That way you can also avoid the scamming. So these are the two ways how you can avoid scamming. You have to be smarter or you have to be dumb. As dumb that you don't share anything with anyone. So I hope this video will help you regarding this scamming thing. You know, next time I will tell you about one more scamming that was I faced in OLX. So, you know, I also faced a scamming in OLX. That time I was really got scammed, and I don't hesitate to tell that I actually got scammed. You know, that was a bit very rough experience. I lost nearly 1,000 rupees. So that doesn't matter anymore. 1,000 rupees is not that much in now, but that time is big amount for me. Because I don't earn that time. That time I was student, so that I am not that smart that time. If you know me, if you watch my videos, so you will understand that I had worked in credit card department of Axis Bank. So I know many things about credit cards. So nobody can fool me with credit card. They tell me that you want to refund a credit card, they can give me a credit card. I know everything, how to credit card is working, and I know how to request refund or something, any type of credit card related issue. So I already make a video that how I cracked the interview of the credit card department in Axis Bank, you know. And many people are asking me to make another video about my experience working with them. So I am planning to do so. So I know it's been a long time, but you know, about to make the video. So I will share every details how after I got selected, what was my working experience, how long I worked there. And I'm not working right now. I just leave that job because it is not suited for me. This is another topic for another video. So I just end this video here. Hope you get some useful insight from this video. Thank you.